हमारे कस्टमर रहते हैं स्टीयरिंग पे कुछ इस तरीके का कोई चीज़ लगा लेते हैं जिसके वजह से उनके गाड़ी में कुछ नॉइज़ जैसी आवाज़ आने लगती है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, हम रेस करते हैं तो इसके अंदर एक नॉइज़ वाली आवाज़ आती है जो ऐसे प्ले प्ले करके देख सकते हैं, ऐसे हिलती रहती है, ये आवाज़ आती है। तो हमारे कस्टमर डर जाते हैं। तो अगर जिसकी गाड़ी में ये लगा रहेगा तो उसे एक बार चेक कर लेना कि इसके अंदर कोई प्ले है कि नहीं। अगर प्ले रहेगा तो इसे चेंज कर देना, क्योंकि ये आवाज़ करता है जब आप खड्डे वड्डे में जाओगे, चाहे आपका गाड़ी एक्सीलेटर रिलीज करोगे, चाहे गाड़ी आपकी खड़ी रहे तो ऐसी एक आवाज़ आएगी आपको।